और ये बॉल चली गई है नीचे। 41 बनाने का लिए 49 पे आउट हुआ, आखिरी बॉल पे मानता ही नहीं था, कैच आउट कर दी मैंने इसको। आज फिर कैच आउट हुआ, मान रहा नहीं था। 41 पे मेरे अभी स्कोर है 30 अभी मैंने से। और ये हमारा बैट बहुत ज़बरदस्त किस्म का बैट है, और ये आप देख सकते हैं। ये भी डिलीवर से मैंने मंगवाया साउथ अफ्रीका से। और ये हाँ, इटली से ये हमने, बस इसको नहीं नोट करना, बाकी साउथ अफ्रीका का बैट है। क्रिकेट शॉप इटली। ये एबी डिविलियर्स ने सबसे फास्ट है दुनिया की सेंचुरी 31 बॉलों वाली से मारी थी। और ये देख सकते हैं आप बैट, हार्ड बॉल बैट है, ये देखें। बहुत शानदार बैट है और अच्छा स्ट्रोक है इसका। अभी क्योंकि न्यू है, अभी इससे इतने मैचेस वगैरह नहीं है, सिर्फ ये टेप बॉल से खेला गया है। इंशाल्लाह वो भी खेलेंगे। चलिए भाई, बॉलर आ गया। और अभी इनकी बॉल यहाँ नीचे चली गई है। वीडियो पॉज कर दें, वरना करना पॉज करें। ये हमारे पौधे, और ये हमारी कैटो आपको दिखानी थी। चलिए बस मैच में जीत चुका हूँ, बाकी शाम को खेलेंगे। ये हमारी कैटो है। ये आपने मेरी पहले वीडियो में भी देखी होगी। ये छुप गई है। रिक्शा किधर गया? 3 टांगों वाला रिक्शा। चलें, 1 सेकंड भाई, रिक्शा भी खाते हैं। एक और हमारी कैट है, रिक्शा 3 लेग्स वाली है, और जिसका नाम बच्चों ने रिक्शा रखा हुआ है। अभी वो कहीं पौधों में छुपी हुई है या कहीं घूमने फिरने गई है। और ये देखें हमारे टमाटर, सब्ज़ी लगी हुई है, टमाटर लगे हुए हैं हमारे, और ये हरी मिर्च लगी हैं। ये देख सकते हैं आप, छोटी सी हरी मिर्च है। वो भी नहीं मिल रही।